हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम करने वाले हैं मिनी नेल आर्ट किट की अनबॉक्सिंग। सो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले हम इसको ओपन करते हैं। यह है हमारा एक होल्डर जिससे हम नेल्स को होल्ड कर सकते हैं और नेल पॉलिश लगा सकते हैं। देन ये है कुछ हमारे स्टिक्स जिनसे हम नेल्स को शेप दे सकते हैं। इस तरीके से दो हैं हमारे पास। और नेक्स्ट है हमारा ये कुछ थिनर से हम इससे नेल पॉलिश रिमूव कर सकते हैं। देन ये है रोज़ वाटर, इसको हम थिनर भी कर सकते हैं क्योंकि इससे जो है ये हमारे नेल्स में चमक लाता है और इससे हम नेल पॉलिश को रिमूव करते हैं। ये एक कंटेनर जिसमें हम ग्लिटर डाल के लगा सकते हैं, डेकोरेशन कर सकते हैं। यह एक डेकोरेशन के लिए, इससे हम डिज़ाइन बना सकते हैं नेल्स का। एंड ये कॉटन, इससे भी हम वो नेल पॉलिश रिमूव कर सकते हैं। तो ये है 2-in-1 नेल पॉलिश, ये ग्लिटर वाली और ये है सिंपल वाली रेड कलर की। ये है हमारा नेल्स का ग्लू। तो ये है हमारी सबसे मेन चीज़ नेल आर्ट किट में, फेक नेल्स जो कि हमने खुद बनाए हैं। एंड लास्ट में कुछ और नेल्स हैं, अगर हमारा इनमें से कोई खो जाता है तो हम इस शेप में ला के बना सकते हैं। तो अभी हम जो है एक कस्टमर का